जम्हाई को अक्सर बोरियत या नींद से जोड़कर देखा जाता है। दोस्तों, क्या आप जानते हो कि जम्हाई आपकी बुद्धिमत्ता के स्तर को दर्शाती है? वैज्ञानिकों के अनुसार आप जितनी देर तक मुंह को खुला रखकर जम्हाई लेते हैं, उतने ही ज्यादा बुद्धिमान होते हैं। वैज्ञानिकों ने इसे जानवरों की बुद्धिमत्ता से जोड़कर भी देखा है, क्योंकि एक जानवर की जम्हाई इस बात पर आधारित होती है कि उसका दिमाग कितना बड़ा है। जितना बड़ा दिमाग होगा उतनी ही देर तक वह जम्हाई लेगा। यानी कि किसी की लंबाई से जम्हाई का कोई लेना देना नहीं है, बल्कि ये दिमाग से जुड़ा मामला है।